Okay, so just I am telling you ki we will know here that how we will prepare animal cell or plant cell with the help of clay and also the board. ठीक है, पेपर बोर्ड की हेल्प से और क्ले की हेल्प से हाउ वी प्रिपेयर द एनिमल सेल एंड प्लांट सेल वी विल नो इन दिस एक्टिविटी. दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग एक्टिविटी, सो वॉच केयरफुली टिल द एंड. ओके, सो वॉच एंड फॉलो माई इंस्ट्रक्शन इन दिस वीडियो. ठीक है, दिस दीज आर द डायग्राम्स आफ्टर मेकिंग द प्लांट सेल एनिमल सेल विद द हेल्प ऑफ क्ले एंड द पेपर बोर्ड. नाउ हाउ वी हैव टू प्रिपेयर दिस एनिमल सेल एंड प्लांट सेल्स. So this is the material you have to require. ठीक है, you will take thick cardboard. ठीक है, you will take thick cardboard. इस तरह से. ठीक, अगेन आई एम शोइंग यू कि आपको कार्डबोर्ड लेना है. क्या क्या मटेरियल, व्हाट मे वी हैव टू रिक्वायर हियर. So watch carefully. These are the plant animal cell after making the model with the help of clay and paper board. This is the material we have to need to make this or to make these models. ठीक है, thick cardboard, cardboard to make cells, paper mache, clay and colors and fibricol. ठीक है, दीज ऑल थिंग्स यू हैव टू रिक्वायर टू मेक दीज मॉडल्स ऑफ एनिमल सेल्स एंड प्लांट सेल्स. तो वी श्योर दैट यू मस्ट हैव टू दीज ऑल थिंग्स बिफोर डूइंग दिस एक्टिविटी एंड फॉर परफॉर्मिंग फॉर मेकिंग दीज मॉडल्स ऑफ एनिमल सेल एंड प्लांट सेल्स. सो राइट, ओके, सो फॉलो माई इंस्ट्रक्शन ऑल्सो आई एम गिविंग हियर. This is the cutting, this is the shape of the animal cell, plant cell you can make, you have to make with the help of scissor. ठीक है, आपको animal cell और plant cell के इस तरह से paper board को काट करके, thick board को काट करके बना लेना है. This one is the shape of the plant cell and this one shape of the animal cell. Right? ये both of these thick card you have to make. With the help of scissor, and now this is the clay. ठीक है, तो with the help of this clay, you will make nucleus. Two nucleus you will make for animal and plant cell. ये देखिए आप किस तरह से clay की help से आप nucleus बनाएंगे. Watch carefully this. This is the way of making the nucleus with the help of clay. एंड यू नो न्यूक्लियस के अंदर भी एक न्यूक्लियोलस होता है, तो दैट्स वाई यू विल प्लेस इट इन साइड द न्यूक्लियस. न्यूक्लियस के अंदर एक छोटा सा पार्ट न्यूक्लियोलस होगा, राइट? तो इससे आप क्लियरली जान पाएंगे कि सेल ऑर्गेनिल्स कहाँ कहाँ कैसे होते हैं. बाई डूइंग दिस एक्टिविटी कि दिस इज द इम्पॉर्टेंट, यू विल नो क्लियरली दैट वेयर द सेल ऑर्गेनिल्स आर प्रेजेंट इन द सेल्स एंड वट टाइप ऑफ सेल ऑर्गेनिल्स आर देयर इन द सेल. This is the shape of the vacuole. This is the most important part for the cell. Everything you will be have to prepare two in number. ठीक है, two बनाएंगे सारी चीजें, क्योंकि you will have to prepare for animal cell and plant cells. Like this one is chloroplast. ठीक है, इस तरह से आप क्ले रख देंगे उसके ऊपर with the help of fibricol. This one is the chloroplast. Now next one is the mitochondria. This one is the mitochondria, right? And you will make crusty inside the mitochondria by rolling the clay. ठीक है, क्ले को आप अच्छी तरह से मोल्ड करके उसको बिल्कुल पतला, ये रोलिंग, यू विल रोल अप दिस लाइक दिस. क्ले को आप किसी भी शेप में ढाल सकते हैं, यू नो ऑलरेडी. ये इस तरह से आप इसको क्ले सॉइल को अच्छी तरह से उसको रोलिंग करके ये सारे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, rough endoplasmic reticulum. So this one is rough endoplasmic reticulum and smooth endoplasmic reticulum. So you will know here like this. And next one, ribosomes. ठीक है, this is the way of ribosome of making this video.
now by taking Fabicol. And you know already that animal cell does not have the cell walls. That's why the cell wall is present only in plant cell. So you will keep here this clay after rolling up and make the boundary of the plant cell. Ye clay ki help se aap boundary bana denge. Just like you are seeing here. And also you will place in a center this nucleus. And also in animal cell. So like this video, with the help of Fabicol, you will paste every cell organelles inside the cell, animal cell and plant cell. Is tarah se aap inko place karte jayenge, paste karte jayenge, theek hai? Now rough endoplasmic reticulum in plant cell you will paste it also, and also in animal cell with the help of Fabicol, theek hai? Is tarah se Fabicol ke help se aap yahan Golgi complex ko you will place it nearby the endoplasmic reticulum, like also or endoplasmic reticulum where you will put it just nearby the nucleus, kyunki jo endoplasmic reticulum hoti hai wo nucleus ke theek pass mein hoti hai, theek hai? So by doing this activity you will know clearly that where the cell organelles are present in the cell. This is the importance of doing this activity, right? You will clearly know that where the cell organelles are present in the cell, animal cell and plant cell. बहुत इस तरह से आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन से सेल ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट होते हैं एंड वेयर आर दे लोकेटेड इन द सेल. क्लियर बेटा? यू विल परचेज फ्रॉम द शॉप. नॉट एक्सपेंसिव. क्लेस वाले इज एक्सपेंसिव. तो आप इसको आप स्मॉल पीसेस में कर सकते हैं ना. You don't need to make the large pieces, only small piece you make only one animal cell or plant cell, not the both cells you have to require to make. ठीक है, आप कोई भी animal or plant cell को बना सकते हैं. Only one cell. हाँ, yes. First बेटा, first watch this video and after watching this video you will discuss with me. ठीक है, फर्स्ट केयरफुली वॉच इट. वॉच केयरफुली एवरी एक्टिविटी इन दिस वीडियो. ठीक है, एंड आफ्टर मेकिंग दिस सेल ऑर्गेनेल्स यू विल नीड टू कलर द ईच सेल ऑर्गेनेल्स लाइक दैट. ठीक है, आप कोई भी एक सेल को प्रिपेयर कर सकते हैं. Either you will prepare animal cell or plant cell. Only one cell you will. It's depending upon you. Ki what cell you have to prefer to make. Either you make both animal cell, plant cell, or only any one cell. And whether the animal cell or plant cell. ठीक है? It's depending upon you. Yes. ठीक है, नाउ दिस इज द सेल मेम्ब्रेन ऑफ द एनिमल सेल. बिकॉज इन एनिमल सेल यू विल नॉट रिक्वायर टू कीप द बाउंड्री ऑफ द सेल, बिकॉज इन एनिमल सेल द सेल वॉल इज नॉट प्रेजेंट. ठीक है, ओनली यू विल मेक ए सेल मेम्ब्रेन. यस, व्हाट्सएप. यस आई विल सेंड ऑल्सो. ओके, I will send also on your group. Now this one, this is the nucleolus. This is the chloroplast. Yes. This one is the chloroplast. These all are the chloroplast. But remember, chloroplasts are not present in animal cell. So you will not require to put these chloroplasts in the animal cell. Animal cell में आपको chloroplast नहीं बनाने हैं. कभी एनिमल सेल में भी आप इसको बना दें. ठीक है, तो दैट्स व्हाई आई एम गिविंग दिस एक्टिविटी कि यू विल नो बाय डूइंग दिस एक्टिविटी दैट व्हिच सेल ऑर्गेनेल्स आर प्रेजेंट इन एनिमल सेल और प्लांट सेल. दिस इज द इंपॉर्टेंस ऑफ दिस एक्टिविटी कैट. यू विल नो हियर कि व्हिच सेल ऑर्गेनेल्स स्पेशली प्रेजेंट इन एनिमल सेल प्लांट सेल. आपको रटने की कोई जरूरत नहीं होगी जब आप प्रैक्टिकली
एक्टिविटी के जरिए सारी चीज़ें कर लेंगे ना, तो आपको एनिमल सेल प्लांट सेल तो वैसे याद हो जाएंगे। क्लियर? सो वॉच केयरफुली, दिस इज द माइटोकॉन्ड्रिया एंड माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट बोथ सेल इन एनिमल सेल प्लांट सेल। ठीक है, दिस वन इज ऑल्सो दिस इज द प्रिपरेशन ऑफ द माइटोकॉन्ड्रिया एंड दिस वन अबाउट द गोल्जी कॉम्प्लेक्स। दिस इज द कलरेशन ऑफ द गोल्जी कॉम्प्लेक्स एंड ऑल्सो इन एनिमल सेल बिकॉज गोल्जी कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट इन बोथ सेल एनिमल एंड प्लांट सेल बोथ। तो दिस इज द एक्टिविटी वर्क ऑफ बोथ एनिमल एंड प्लांट सेल। सो आई थिंक दैट एवरी स्टूडेंट्स विल टेक द इंटरेस्ट ऑफ मेकिंग दिस मॉडल ऑफ एनिमल एंड प्लांट सेल। ठीक, दिस द कलरेशन ऑफ द स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ठीक है, इसका इंपॉर्टेंस है बेटा कि यू विल नो एवरीथिंग दैट वेयर आर दे प्रेजेंट। जब आप क्लियरली इसको बार बार करेंगे, कलर करेंगे, इसको बार बार बनाएंगे, तो यू विल नो द एग्जैक्ट पोजिशन कट वेयर द सेल ऑर्गेनेल्स आर प्रेजेंट। हाँ, यू कैन यूज एनी कलर ऑफ योर चॉइस। जरूरी नहीं कि कलर जो यूज यहाँ किए गए वही आप करेंगे, तो यू कैन यूज डिफरेंट कलर डिपेंडिंग अपॉन यू कि किस तरह के कलर आपको अच्छे लगते हैं, वो आप अपने तरह से इसको कर सकते हैं। ठीक है, दिस इज द कलरेशन ऑफ द बैकग्राउंड। आपको थिक कार्डबोर्ड लेने हैं, ठीक है, यू विल टेक द थिक कार्डबोर्ड। एंड नाउ यू विल डू द लेबलिंग फॉर ईच ऑर्गन। You will do the labeling for each organ like that. These two animal cell and plant cell you can watch here easily. Now these cells are after labeling the parts, different parts. Okay. Now you will do the labeling like that. छोटे छोटे आप स्टिकर बना करके यू विल पेस्ट ऑल्सो नियर बाई और ओवर द सेल ऑर्गेनेल्स। दिस इज द वे ऑफ लेबलिंग द डिफरेंट सेल ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट इन एनिमल सेल प्लांट सेल। दिस इज